हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के हम लोग का वीडियो का टॉपिक है टू ए स्काईलार्क। टू ए स्काईलार्क पीबी शैली द्वारा लिखा गया है। ये एक अकीस अष्टंजा का पोएम है। इस पोएम को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन किए हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसको हम 3 पार्ट में डिवाइड करके एक्सप्लेन किए हैं। आप जाके देख सकते हैं। टू ए स्काईलार्क इज ए पोएम ऑफ 21 स्टैंजा। टू ए स्काईलार्क जो पोएम है वो 21 स्टैंजा का पोएम है। इट इज़ रिटन बाय द पोएट पीबी शैली। इसको पीबी शैली द्वारा लिखा गया है। पीबी शैली टू ए स्काईलार्क वाज इंस्पायर्ड बाय द सॉन्ग ऑफ ए रियल स्काईलार्क हियर इन इटली इन 1820। 1820 ईस्वी में इटली में जो पोएट है पीबी शैली, वो एक स्काईलार्क का रियल वॉइस सुने थे। उसी से इंस्पायर्ड होकर ये कविता लिखे हैं। Shelley composed to a skylark in summer of 1820 when he was living at लिवर्नो इन इटली। इटली के एक शहर लिवर्नो में जब ये रह रहे थे, उसी समय ये गर्मी के दिन में 1820 ईस्वी में लिखे हैं। इट इज़ वन ऑफ हिज मोस्ट पॉपुलर पोएम। ये एक इसका पॉपुलर, जितना भी इसका पॉपुलर पोएम है उनमें से एक है। टू ए स्काईलार्क वाज फर्स्ट पब्लिश इन 1820। टू ए स्काईलार्क को पहले 1820 ईस्वी में पब्लिश किया गया था। वन ऑफ ए ग्रुप ऑफ ए पोएम विच आल्सो इंक्लूडेड टू द वेस्ट वाइंड टू द क्लाउड एंड ओड ऑफ लिबर्टी। इसको एक ग्रुप ऑफ पोएम के रूप में पब्लिश किया गया था, जिसमें ये भी इंक्लूड था टू ए स्काईलार्क, जिसका नाम था द वेस्ट वाइंड टू द क्लाउड एंड ओड ऑफ लिबर्टी। इन दिस पोएम द पोएट टेल अबाउट ए बर्ड हुज नेम इज स्काईलार्क। इस पोएम में जो कवि है वो एक पक्षी के बारे में बात करता है जिसका नाम स्काईलार्क है। टू ए स्काईलार्क इज शैली रोमांटिक ओड टू ए स्मॉल सॉन्ग बर्ड। ये जो स्काईलार्क पोएम है, इसको जो पोएट है टू ए स्काईलार्क जो पोएम है, पोएट रोमांटिक ओड के रूप में लिखे हैं इसको। टू ए स्मॉल बर्ड ही बिलीव जॉय एंड हैप्पीनेस। और जो ये पोएट है पीबी शैली, वो बिलीव करते हैं कि ये जो पक्षी है वो जॉय और हैप्पीनेस मतलब खुशी और आनंद का प्रतीक है। इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द पोएट ग्रीट्स द स्काईलार्क बर्ड। पहले लाइन में जो कवि है वो स्काईलार्क बर्ड को नमस्कार करते हैं। एंड ही सेड हेलो टू यू, और वो कहते हैं तुम्हें नमस्कार। इन द नेक्स्ट लाइन ही सेड यू आर नॉट ए बर्ड। अगले लाइन में कहते हैं कि तुम एक पक्षी हो ही नहीं। यू कम फ्रॉम हेवन एंड अराउंड हेवन। तुम या तो स्वर्ग से आई हो या उसके अगल बगल से ही आई, आसपास से। योर हार्ट इज़ प्योर लाइक हेवन। तुम्हारा जो दिल है वो प्योर के हेवन की तरह प्योर है, स्वर्ग की तरह प्योर है। यू डोंट हैव टू प्रिपेयर टू सॉन्ग, यहाँ सिंग होगा। तुम्हें गाने के लिए तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती होगी। यू ऑलवेज फ्लाई इन स्काई। तुम हमेशा आसमान में उड़ती हो। यू फ्लाई फ्रॉम द अर्थ टू द स्काई लाइक ए क्लाउड। तुम पृथ्वी से सूरज की ओर एक एक बादल की तरह उड़ती हो। इन द नेक्स्ट लाइन द पोएट सेड यू कीप फ्लाइंग इन द ब्लू स्काई। अगले लाइन में कवि कहते हैं, या डीप फ्लाइंग है। इन द नेक्स्ट लाइन द पोएट सेड यू डीप फ्लाइंग इन द ब्लू स्काई। और अगले लाइन में कवि कहते हैं कि इस नीले आसमान में तुम उड़ती हो। यू आर फ्लाइंग इन द गोल्डन लाइट ऑफ द सन। और तुम सूर्य के गोल्डन लाइट में भी उड़ती हो। एंड इन द टाइम ऑफ सनसेट, और सूर्यास्त के समय भी उड़ती हो। द पोएट सेड टू द स्काईलार्क हाउ इजली फ्लाई इन द स्काई। अगले लाइन में कवि कहते हैं स्काईलार्क को कि तुम इतनी आसानी से उड़ कैसे लेती हो। यू सिंग इवन व्हेन यू फ्लाई। तुम गाती हो जब तुम उड़ती हो तब। एंड सेड व्हेन द स्काईलार्क फ्लाइंग इन द स्काई देन इट सीम्स इट डज नॉट हैव ए बॉडी। और जब ये स्काईलार्क आकाश में उड़ता है तब ऐसा लगता है कि इसका शरीर है ही नहीं। एंड इट सीम्स द स्काईलार्क जस्ट स्टार्टेड टू फ्लाई। और ऐसा लगता है कि ये स्काईलार्क अभी उड़ना स्टार्ट किया है। इन द नेक्स्ट लाइन द पोएट सेड यू आर जस्ट लाइक ए स्टार दैट ट्विंकल्स इवन इन डे।
अगले लाइन में है, कवि कहते हैं कि तुम एक तारे की तरह हो जो दिन में चमकता है, दिन में ट्विंकल करता है, टिमटिमाता है। एंड ही सेड यू आर नॉट विजिबल टू मी बट द वॉइस इज हियर। और कवि कहते हैं कि तुम मुझे दिखाई नहीं देते हो, जब आसमान में उड़ते तो तुम मुझे दिखाई नहीं देते हो, बट तुम्हारा आवाज़ मुझे सुनाई देता है। द पोएट कंपेयर्स द स्काईलार्क कम्स लाइक ऑन एरो ऑफ द मॉर्निंग स्टार वेन्यूज। और अगले लाइन में कवि कहते हैं कि कंपेयर करते हैं स्काईलार्क को, कि स्काईलार्क एक जो शुक्र ग्रह है जिसको सुबह का तारा भी बोला जाता है, उसके एक किरण की तरह आता है। इन द नेक्स्ट स्टेंजा द पोएट सेड अबाउट हर वॉइस। अगले लाइन में स्टेंजा में जो पोएट है वो उसके वॉइस के बारे में बात करता है और कहता है योर वॉइस इज सो लाउड दैट इज कवर टू प्लेस वंस एट वंस। कवि कहते हैं अगले लाइन में कि तुम्हारा जो वॉइस है वो इतना लाउड है कि ये दो जगहों को एक बार में कवर करता है, एक फर्स्ट अर्थ एंड सेकेंड एयर, पहले पृथ्वी को और दूसरा हवा को। इन द नेक्स्ट स्टेंजा ही सेड स्काईलार्क दैट आई डोंट नो व्हाट यू आर। अगले लाइन में कवि जो स्टेंजा में कवि कहते हैं कि स्काईलार्क से कि मैं नहीं जानता हूँ तुम कौन हो, एंड व्हाट इज जस्ट लाइक यू, और तुम्हारे जैसा क्या है। ही कंपेयर्स द स्काईलार्क विथ पोएट, और जो पोएट है वो स्काईलार्क को एक पोएट से कंपेयर करते हैं। एज ए पोएट्स थाउट हाइडन इन लाइट, और पोएट का थाउट जो है वो हाइडन हो जाता है, मतलब छुप जाता है लाइट में। एंड द पोएट मेक फील थाउट्स एंड फियर, और पोएट को द पोएट मेक फील थाउट्स एंड फियर, जो पोएट है वो थाउट्स और फियर को भी फील करवाता है। इन द नेक्स्ट स्टेंजा द पोएट कंपेयर्स द स्काईलार्क विथ ए प्रिंसेस। अगले स्टेंजा में जो पोएट है वो स्काईलार्क को एक प्रिंसेस से कंपेयर करते हैं, हु इज बॉर्न इन ए पैलेस, जो एक राजमहल में जन्मी हुई है। एंड द प्रिंसेस इज इन लव, और जो प्रिंसेस है वो लव में है, प्यार में है। एंड प्लीजिंग हर सेल्फ विथ म्यूजिक, और अपने आप को म्यूजिक से खुश कर रही है। इन दिस स्टेंजा द पोएट कंपेयर्स द स्काईलार्क विथ ए रोज। अब इस स्टेंजा में वो स्काईलार्क को रोज से, एक गुलाब के फूल से कंपेयर करते हैं। दैट इज सराउंडेड बाय द ग्रीन लीव्स, जो हरी पत्तियों से घिरा हुआ है। एंड द परफ्यूम ऑफ द रोज इज स्नेच्ड बाय द हॉट एयर, और जो गुलाब के फूल का खुशबू है वो एक गर्म हवा से छीना जा रहा है। इन द नेक्स्ट लाइन द पोएट कॉल्ड हॉट एयर ये थीप विच इज स्प्रेड द सेंट अराउंड, और अगले लाइन में जो कवि है वो गर्म हवा को चोर कहा है, जो गुलाब के फूल के खुशबू को चारों ओर फैला देता है। नेक्स्ट स्टेंजा द पोएट सेड व्हेन द रेनी लैंड फॉल्स देन द ग्रास इज ट्विंकलिंग। अगले लाइन में कवि कहते हैं कि जब बरसात होती है, बरसात की बूंदें गिरती है, तब जो घास है वो ट्विंकलिंग मतलब टिमटिमाता है, ऐसे लगता है कि वो तारा टिमटिमा रहा है। ऑल द थिंग्स आर फ्रेश एंड क्लियर, सब चीज़ फ्रेश और क्लियर है, बट द म्यूजिक ऑफ स्काईलार्क इज द बेस्ट, बट जो म्यूजिक है स्काईलार्क का जो आवाज़ है वो सबसे बेस्ट है। इन द नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट स्टेंजा ही सेड दैट टेल मी आर यू ए बर्ड। अगले स्टेंजा में कवि कहते हैं कि मुझे बताओ तुम एक पक्षी हो। एंड व्हाट इज द रीज़न फॉर सच सॉन्ग, और इतना अच्छा गाने का तेरे पीछे रीज़न क्या है, इसके पीछे रीज़न क्या है। एंड आई नेवर हियर सच ए गुड वॉइस नाइदर इन प्राइज ऑफ लव नोर इन ड्रंक मोड। और अगले लाइन में जो कवि कहते हैं कि हम इतना अच्छा सॉन्ग कभी नहीं सुने थे, ना ही प्यार के तारीफ में और ना ही शराब के नशे में। योर वॉइस इज हियर्ड एवरीवेयर, तुम्हारा आवाज़ हर जगह सुनाई देता है। नेक्स्ट स्टेंजा ही सेड टू स्काईलार्क। अगले स्टेंजा में कवि स्काईलार्क से कहते हैं योर वॉइस इज बेटर देन, सॉरी ये बेटर है, बेटर देन चौरस
हैमेनियल और ट्रम्फल्सेंट, ये दो सॉन्ग का नाम है। वो कहते हैं कि ये दोनों सॉन्ग से तुम्हारा वॉइस उससे भी बेटर है। इन देयर सॉन्ग इन दिस सॉन्ग समवंस मेमोरी इज हिडन, ये जो दो सॉन्ग है इसमें किसी का आद छुपा हुआ है। आई वॉन्ट टू नो वेयर योर सॉन्ग स्टार्टेड, मैं नहीं जानता हूँ कि तुम्हारा जो सॉन्ग है उसका ओरिजिन कहाँ है, स्टार्ट वो कहाँ से हुआ है। व्हाट इंस्पायर यू टू सिंग लाइक दिस, और तुम्हें इस तरह से गाने के लिए इंस्पायर कौन कर रहा है। डज द फील्ड इंस्पायर यू टू सिंग, ये जो धरती है ये तुझे इंस्पायर कर रहा है ऐसा गाने के लिए। द पोएट सेड टू स्काईलार्क, कवि है वो स्काईलार्क से कहता है। इन द नेक्स्ट स्टैंजा ही सेड डू यू लव समवन टू, अगले स्टैंजा में कवि कहते हैं स्काईलार्क से कि क्या तुम भी किसी से प्यार करती हो। व्हाट इज योर सोरो, तुम्हारा दुख क्या है। दैट यू सिंग, कि तुम्हें गाने के लिए इंस्पायर कर रहा है तुम्हारा सोरो ही क्या है। योर सॉन्ग इज सो क्लियर दैट इट सीम यू हैव नो एनी सोरो, तुम्हारा सॉन्ग इतना क्लियर है कि मुझे नहीं लगता है कि तुम्हें कोई दुख होगा। बिकॉज योर सॉन्ग इज़ फुल विथ हैप्पीनेस, क्योंकि तुम्हारा जो गाना है वो खुशी से भरा हुआ है। इन द नेक्स्ट लाइन ही सेड यू सिंग सो वेल, और अगले लाइन में वो कहता है कि तुम इतने अच्छा गाती हो दैट इवन ये सैड ऑफ सैडनेस, कि दुख का परछाई भी नहीं पड़ेगा। कैन नॉट कम हियर यू, नियर यू है, तुम्हारे आसपास आएगा भी नहीं। यू कैन फील ओनली लव बट नॉट पेन, तुम सिर्फ प्यार महसूस कर सकती हो बट दर्द और दुख नहीं। ही सेड टू स्काईलार्क, वो स्काईलार्क से कहता है यू कैन फील डेथ इन द टाइम ऑफ स्लीपिंग एंड वर्किंग, वो कहते हैं कि तुम डेथ को सोने और जागने के समय भी देख सकती हो, महसूस कर सकती हो। ही सेड वी आर मॉर्टल सो वी कैन नॉट फील डेथ, वो कहते हैं कभी कि हम लोग मॉर्टल हैं इसलिए हम लोग डेथ को फील नहीं कर सकते हैं। द पोएट सेड दैट देयर इज ए पेन बिहाइंड योर स्माइल, वो कभी कहते हैं कि हम लोगों के स्माइल के पीछे एक दुख भरा होता है, पेन दर्द होता है। इफ़ वी वेयर बॉर्न विदाउट पेन हेट एंड फियर, अगर हम लोग बिना पेन हेट और फियर के ही जन्मे होते देन वी मे लिव विथ जॉय, तो हम लोग भी खुशी से आनंद के साथ जीते। द पोएट सेड दैट योर सिंगिंग स्किल इज़ बेटर देन पोएट, वो कभी कहते हैं कि तुम्हारा जो गाने का स्किल है वो एक पोएट से बहुत अच्छा है। योर सॉन्ग इज़ बेटर देन ऑल थ्रीशर्स, थ्रीशर्स मतलब होता है, ये थ्रीजर है, थ्रीजर मतलब होता है खजाना, कि तुम्हारा जो गाना है वो खजानों से भी अच्छा है, ऑल खजानों से। विच इज़ नॉट फाउंड इन बुक, जिसको बुक में हम पा नहीं सकते हैं, खोज नहीं सकते हैं। टेल मी हाउ आर यू फील योर हैप्पीनेस, मुझे बताओ कि तुम अपना हैप्पीनेस को कैसे फील करती हो, अपने खुशी को कैसे फील करती हो। व्हेन आई विल सिंग ये सॉन्ग नाउ माई वॉइस कम आउट, सॉरी हाउ है ये, जब मैं एक गाना गाऊंगा तब मेरा वॉइस कैसे निकलेगा। एंड इन द लास्ट लाइन ऑफ द पोएम, पोएम का जो लास्ट लाइन है उसमें कवि कहते हैं कि होल द वर्ल्ड विल लिसन टू माई वॉइस, और जो पूरा वर्ल्ड है एक दिन मेरा जो वॉइस है वो सुनेगा। एज आई एम लिसनिंग टू योर नाउ, जैसा मैं अभी तेरा सुन रहा हूँ उसी तरह से एक दिन पूरा वर्ल्ड मेरा वॉइस सुनेगा।